हम आ रहे हैं हावड़ा पिलखाना से। नाम बता दें। हमको हमें सांस की प्रॉब्लम है। हमने अपने एक साथी को पूछा था कि कोई अच्छा डॉक्टर हो तो बताओ, तो उसकी वाइफ को भी सांस का प्रॉब्लम था अपनी का, तो उसने मुझे डॉक्टर नरेंद्र पांडे का रिक्वायरमेंट किया, कहा बहुत अच्छा डॉक्टर है, आप लीजिए। आए हैं तो डॉक्टर साहब से बात करके एहसास हुआ कि डॉक्टर साहब अच्छे हैं। क्या आशा जिस लेके तरह जा रहे हैं? उम्मीद तो यही करते हैं जल्दी ठीक हो जाएंगे ठीक इनकी दवाई से, ठीक उम्मीद यही करते हैं हम। ठीक है सर।